ये देखिए फ्रेंड्स, मेरा बुना जो है बनाना को कैसे अपनी माँ के हाथ से आराम से खा रहा है। ये देखिए, बुना को और बनाना चाहिए। ये लो बेटा, बुना बनाना खाता है। अच्छा लगता है बुनों को बनाना। बुनों को बनाना अच्छा लगता है। सामने देखो, हेलो बुने, ये लो। ये भाई सुबह सुबह क्या करता है कि एक बार दही खा लेता है और उसके बाद जो है इसको बनाना चाहिए।